नेल्स का पूरा खजाना है इस बॉक्स में। इसमें आपको पूरे 576 नेल्स मिल जाते हैं। सोचो अगर पूरे साल भी चलाओगे ना फिर भी नहीं खत्म होंगे। इसमें 24 कलर्स और डिजाइन मिल जाते हैं जो कि किसी भी आउटफिट के ऊपर मैच हो जाएंगे। इनको लगाना और निकालना बहुत ही ज्यादा इजी है। यहाँ मैंने सभी फिंगर्स पर अलग अलग नेल्स लगा ली जिससे कि आपको मैं सभी डिजाइन दिखा सकूं। इसमें ना सबसे पहले ये फ्रेंच नेल आर्ट मिलता है जो कि मुझे सबसे ज्यादा पसंद आए। बहुत ही ज्यादा नेचुरल और क्लासी लगते हैं। नेक्स्ट इसमें प्लेन नेल्स में ना ये न्यूड कलर्स मिल जाते हैं जो कि मुझे काफी ज्यादा अच्छे लगे और इसमें आपको वाइब्रेंट कलर्स भी मिल जाएंगे। एंड लास्ट इसमें ग्लिटर नेल्स मिल जाते हैं। इसमें आपको गोल्डन और सिल्वर कलर भी मिल जाता है। और ये चेरी कलर तो सभी का फेवरेट है। लगाने के बाद काफी ज्यादा नेचुरल लगते हैं। कोई पहचान भी नहीं पाएगा कि आपने फेक नेल्स लगाए हैं। तो आप जल्दी से कमेंट कर दो लिंक के लिए। और